I just wanna go to the deep end. I just wanna go. गाइस कैसे हैं आप सब। अगर फ्रेंड्स आपके पास है टेक्नो का स्पार्क गो 2022 और आप इस फोन में रिंगटोन वगैरह की आप सेटिंग करना चाहते हैं या फिर रिंगटोन पे नया गाना वगैरह आपको सेट करना है, न्यू लेटेस्ट रिंगटोन को आप डाउनलोड भी करना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स आपको मैं बताऊंगा कैसे आप रिंगटोन की सेटिंग कर सकते हैं, कैसे न्यू रिंगटोन को आप डाउनलोड करके डायरेक्ट सेट कर सकते हैं। ये सब आपको जानना है तो फ्रेंड्स वीडियो को देखते रहिए। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको अगर रिंगटोन सेटिंग करना है तो उसके लिए फोन की सेटिंग सबसे पहले ओपन करनी होगी। इसके बाद अब आपको यहाँ देखने को मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। इस ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ फ्रेंड्स आपके जो वॉल्यूम कंट्रोल्स है वो आपको सभी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम और अलार्म वॉल्यूम और रिंगटोन जैसे वॉल्यूम वगैरह आपको सभी यहाँ देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ आके अपने हिसाब से आप इनको मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैं फ्रेंड्स एक फीचर के बारे में और बता दूँ आपको, जो रहता है आपका इंग्रेजिंग इनकमिंग कॉल्स रिंगटोन। अगर इस फीचर को फ्रेंड्स आप इनेबल करेंगे तो आपके फोन पे आपसे कोई भी कॉल वगैरह आएगी तो उसकी जो रिंगटोन होती है तो वो पहले हल्के बोलेगी, जिसके बाद वो लाउड होती जाएगी। इस टाइप से फ्रेंड्स आपको इंग्रेजिंग इनकमिंग कॉल रिंगटोन का फीचर देखने को मिल जाता है। अगर आपको रिंगटोन सेट करनी है अपने फाइल मैनेजर से या फिर चेंज करना चाहते हैं इसी फोन की, तो सिम 1 की रिंगटोन चेंज कर लेके यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ फ्रेंड्स आपको साउंड देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप से, मतलब इस टाइप से आपको इंटरफेस शो हो गया होगा। अब आपको यहाँ जो फोन की रिंगटोन है वो सभी देखने को मिलेंगे। इस तरीके से आप प्ले करके उनको चेक कर सकते हैं। अगर आपको फाइल मैनेजर से सेट करना है तो ऐड रिंगटोन सबसे नीचे को देखने को मिलेगा, स्क्रॉल कीजिए इस टाइप से और यहाँ ऐड पे जाइए। इसके बाद आपको यहाँ देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप से इंटरफेस, साइड में 3 लाइन देखने को मिलेंगे। इस पे जाने के बाद आपको यहाँ पे फोन दिखेगा, इस पे जाना है। तो यहाँ पे आपको फ्रेंड्स उस फोल्डर में जाना है जिसमें आपने रिंगटोन को सेव करके रखा है। तो मान लीजिए आपने डाउनलोड किया तो डाउनलोड में देखने को मिलेगी, यहाँ वो गाना देखने को मिलेगा या फिर रिंगटोन देखने को मिलेगी। उसको इस तरीके से सेलेक्ट करा के आप इसको यहाँ ला सकते हैं और इस पर क्लिक करा के ओके कर दीजिए तो ये आपकी रिंगटोन 1 के लिए सेट हो जाता है। इसी टाइप से 2 के लिए सेट कर सकते हैं रिंगटोन। अगर नोटिफिकेशन साउंड चेंज करना तो यहीं क्लिक करके उसको भी चेंज कर सकते हैं। फाइल से लगाना है तो वो भी यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ नीचे को आपको अदर साउंड देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आपको डायल पे टून और इसी के साथ स्क्रीन लॉक साउंड अगर चालू करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके उसको चालू कर सकते हैं। टच साउंड को आप चालू करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके उसको भी आप चालू कर पाएंगे। तो ये सब फ्रेंड्स आपको यहाँ सिस्टम देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको न्यू लेटेस्ट रिंगटोन डाउनलोड करनी है और डायरेक्ट सेट करना है तो उसके लिए प्ले स्टोर में जाइए। यहाँ से आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा। इसका नाम है एडजेट्स। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड करके इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन रहती है एप्लीकेशन की जो कि आपको एक्सेप्ट करनी है, जिसके बाद आप इस एप्लीकेशन की मदद से आप नई लेटेस्ट रिंगटोन को डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ रिंगटोन पर क्लिक करेंगे, लेटेस्ट रिंगटोन डाउनलोड, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करके एग्री टू ऑल पर क्लिक कर देंगे। तो आपके सामने सबसे लेटेस्ट में जो रिंगटोन चल रही होगी, सबसे ज्यादा फेमस होगी, वो सबसे टॉप पे देखने को मिलेगी। इसको प्ले करके देख सकते हैं यहाँ इस टाइप से। अगर आपको ये पसंद आती है, इसको लगाना चाहते हैं तो इस पर ही क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर डाउनलोड का एक आइकन देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेट रिंगटोन। इस पर जाएंगे, यहाँ से आपको फिर परमिशन देनी पड़ती है। इसको जैसे हम अलाउ करेंगे तो आपको एक परमिशन और देनी होगी यहाँ से। इसको देने के बाद आप जब बैक आएंगे तो यहाँ से आप सेट रिंगटोन पर क्लिक करा के इस रिंगटोन को डायरेक्ट यहाँ से सेट करा सकते हैं। तो इस टाइप से फ्रेंड्स आप इस एप्लीकेशन की मदद से न्यू लेटेस्ट रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं और अपने फाइल की भी रिंगटोन को आप लगा सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।